Hello friends, I am Asma and welcome to my YouTube channel English Language and Literature। आप इस चैनल पे इंग्लिश लैंग्वेज, इंग्लिश लिटरेचर एंड इंग्लिश ग्रामर के बारे में आप स्टडी कर सकते हैं। आप अपनी इंग्लिश की वोकैबुलरी भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। यदि आपको कोई डाउट या कोई कॉन्सेप्ट क्लियर करना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट्स के बारे में बताएंगे, यानी डी हमारा कॉन्सोनेंट है। डी को हम डा की साउंड में पढ़ते हैं। क्या? डी ओ जी। डी है, क्या पढ़ेंगे हम? डॉग। नेक्स्ट है डी ए वाई। इसमें भी हम डी को डा पढ़ेंगे, क्या हो जाएगा? डे। नेक्स्ट है डी को हम जा की साउंड में भी पढ़ते हैं। पी आर ओ सी ई डी यू आर ई। यानी डी के बाद यदि यू आर ई है तो क्या आ जाएगा? जा पढ़ेंगे हम, क्या होगा? प्रोसीजर। क्या हो जाएगा? प्रोसीजर। नेक्स्ट है जी आर ए एन डी ई यू आर। यदि डी के बाद अभी ई यू भी है तब भी डी हमारा क्या हो जाएगा? जा पढ़ेंगे, क्या हो जाएगा? ग्रैंजर। नेक्स्ट है एस ओ एल डी आई ई आर। यानी डी के बाद आई ई आर भी है तब भी हम इसको जा पढ़ेंगे, क्या हो जाएगा? सोल्जर। नेक्स्ट है जी आर ए डी यू ए टी ई। यानी डी के बाद यू ए है तो क्या हम पढ़ेंगे? डी को जा पढ़ेंगे, क्या होगा? ग्रेजुएट। नेक्स्ट है जी आर ए डी यू ए एल। यानी डी के बाद यू ए है, किस पे भी हम डी को जा पढ़ेंगे, क्या होगा? ग्रेजुअल। ग्रेजुअल। क्यू यू को हम साथ में आता है और क्यू यू को हम क्वा की साउंड में पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल क्यू यू ई डबल ई एन। क्या हो जाएगा? क्यू यू है और स्टार्टिंग में भी है, क्या हो जाएगा? क्वीन। यदि क्यू यू हमारा स्टार्टिंग में यानी स्पेलिंग के स्टार्ट हमारा क्यू यू आता है तो हम क्वा पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल क्यू यू आई जेड। इसमें भी स्टार्टिंग में आ रहा है क्यू यू तो हम इसको क्या पढ़ेंगे? क्वीज। क्या हो जाएगा? क्वीज। स्टार्टिंग में इसलिए हमने क्या पढ़ा है। नेक्स्ट है का। क्यू यू को हम का की साउंड में भी पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल एल आई क्यू यू ओ आर। क्यू यू है तो हम इसमें क्या पढ़े हमने? का। क्या हो जाएगा? लीकर। यानी क्यू यू अगर हम यदि हमारा बीच में आए तो हम का की साउंड में पढ़ते हैं। एम ओ एस क्यू यू आई टी ओ। क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? मॉस्कीटो। क्या हो जाएगा? मॉस्कीटो। नेक्स्ट है
O B L I Q U E, यानी एंड में अगर Q U E भी आ रहा है तभी हम का पढ़ेंगे, क्या हो जाएगा, ऑब्लिक। नेक्स्ट है U M I Q U E, इसमें भी Q U E है तो इसको भी हम का ही पढ़ेंगे, क्या हो जाएगा, यूनिक।